ये है दुनिया के सबसे दिग्गज खिलाड़ियाँ जिसको कोई भी हरा नहीं सकता है। तभी ये खरगोश खुलेआम सबको चैलेंज दे देता है। अरे हम लोग ये झक मार रहे हैं। उठा के पट्टों का। तो सारे खिलाड़ी आके इसको धर दबोच लेता है। अरे बाप रे। मैंने कुछ नहीं किया। तो एक खतरनाक खिलाड़ी इसको उठाता है और खिलाड़ी का यूनिफॉर्म देकर चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता है। अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? फिर खरगोश बॉलिंग करता है, लेकिन साला इतना स्लो मोशन में बॉल फेंकता कि कोई भी बॉल को छू नहीं पाता है। फिर खरगोश बैटिंग पर उतरता है, फिर बहुत फास्ट बैट घुमाकर खुद घूमने चला जाता है। तभी ये इस आदमी को उठाकर खुद वहाँ खड़ा हो जाता है। तभी खरगोश आता है और सीधा उसके हेलमेट में घुस जाता है। फिर दोनों में भारी बकवास होता है। तो साला बहुत नीच आदमी है। और इसी के साथ खरगोश के 2 रन बढ़ जाते हैं। साला खरगोश बॉल को ऐसा मारता है कि इस आदमी का ही गेम ओवर हो जाता है। खत्म। और फिर से ऐसा मारता कि इसका चैप्टर क्लोज हो गया।